नवरात्रि खत्म होने वाली थी। गांव में डोल नगाड़े बज रहे थे। गांव के लोग माँ दुर्गा का विदाई का तैयारी कर रहे थे, लेकिन मुन्ना बहुत उदास था। उसके आंखों में आंसू थे। पापा ने कहा, मुन्ना चलो माँ दुर्गा की विदाई करो। मुन्ना उदास मन से बोला, पापा माँ मुझे छोड़कर क्यों जा रही है? मुन्ना विदाई में जाने से मना कर देता है। तभी कुछ ऐसा होता है। आप भी माँ दुर्गा को मानते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। तभी पापा माँ दुर्गा की मूर्ति लाते हैं। तभी मुन्ना देखकर खुश हो जाता है। पापा मूर्ति को ले जाकर घर में रख देते हैं। पापा बोलते हैं, माँ हमें कभी छोड़कर नहीं जाएगी, और मुन्ना माँ दुर्गा का विदाई करने जाता है। माँ दुर्गा की मूर्ति को गांव वाले मिलकर गंगा में ले जाकर विसर्जन कर देते हैं।